चलो दोस्तों, जंगल की सैर करते हैं और देखते हैं असली किंग कौन है। शेर, जिसे हम जंगल का राजा कहते हैं, अपनी रॉयल मेन और जोरदार दहाड़ के लिए फेमस है। लेकिन क्या आपको पता है दुनिया की सबसे बड़ी बिल्ली बाघ होती है? हाँ, बाघ साइज और ताकत दोनों में शेर से आगे है। शेर तो ग्रुप में रहना पसंद करते हैं, उनके ग्रुप को प्राइड कहते हैं, जिसमें बहुत सारे शेर और शेरनियां होते हैं। वहीं दूसरी तरफ बाघ अकेले रहना पसंद करते हैं। शेर की दहाड़ तो 8 किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है, पर बाघ का शिकार करने का तरीका, वाह, उसके पास जाने से पहले ही डर लगता है। अगर हम शिकार की बात करें तो शेर और बाघ दोनों ही बहुत अच्छे हंटी होते हैं, पर बाघ के शरीर पर धारियां होती हैं जो उसे छुपने में मदद करती हैं और वो अचानक से अपने शिकार पर हमला करता है। तो बताओ, असली बादशाह कौन? शेर की रॉयल लाइफ या बाघ की ताकत? ये तो आपको डिसाइड करना है। नीचे कमेंट में जरूर बताना और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलना।